Okay, I'm going to share my screen. So this is the screen. Okay. Yes. Is screen visible, Dipali? Okay. Now I'm going to share the presentation. Just tell me, is title slide visible or not? Yes. Okay. So this is the title slide. Is title slide visible, Dipali? Awaaz theek hai? Okay. Now you can switch off your mic. Kuch bhi problem aaya to batao. Okay. Theek hai. Now this is our lecture number 3, solid state physics. Okay, unit number 1. So till now, in last two lectures, we have studied about the introduction of solid state physics and crystallography in first lecture, and in last lecture we have seen Bravais lattices in two dimensional, what are the lattices and what type of the lattices in two dimensional and three dimensional. We have also studied the coordination number and their related concepts. तो लास्ट दो लेक्चर जिसने भी नहीं किए हैं या जो भी मिस कर गया, अवर रिकॉर्डेड लेक्चर्स अवेलेबल है यूट्यूब पे, हमारी पूरी रिकॉर्डिंग अवेलेबल है, वो देख सकते हो. ओके, सो टुडे वी आर गोइंग टू सी क्रिस्टल सिमेट्री. ओके, सो व्हाट इज क्रिस्टल सिमेट्री? सिंपल सिमिलैरिटी और एग्जैक्ट करस्पॉन्ड्स इन द क्रिस्टल कॉल्ड क्रिस्टल सिमिलैरिटी. मतलब क्रिस्टल में कोई भी सिमिलैरिटी है या एग्जैक्ट करस्पॉन्डेंस है क्रिस्टल के अंदर, देन वी कैन सी दैट द क्रिस्टल सिमेट्री. ऑफ फेमस एग्जाम्पल आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन द बिगिनिंग, दैट इज बॉडी. दिस इज अवर बॉडी एंड अवर बॉडी इज सिमेट्रिक. इफ वी ड्रॉ अ लाइन इन मिडल ऑफ दैट, सो अवर बॉडी is can be divided into two equal parts. Okay, our body can be divided into two equal parts if we draw the line exactly at the middle. So our body has axis of symmetry or line of symmetry. Agar main yahan se line draw karta hu to hamari body two exactly equal halves mein divide hongi, and both halves are mirror images of each other. It means that if we divide our body into two parts, and if we take one part and we that part if we placed in front of mirror, so you will get other part. Okay, agar left or right part mein do part mein divide kar diya body ko beech mein se axis se, aur left part ko tum mirror ke samne rakhoge to tumko kya dikhega? Right part dikhega. It means that our body has axis of symmetry. So this is the example of symmetry. Usi tarike se crystal symmetry means the crystal symmetry is decided by various symmetry elements in the crystal. So which are various symmetry elements? There are mainly three types of symmetry elements exist in crystal. One is plane of symmetry, second is axis of symmetry, and third one is center of symmetry. We will study one by one. Okay, so you have to remember that symmetry element, generally symmetry elements are classified into three types: plane of symmetry, axis of symmetry, and center of symmetry for crystals. We will see one by one. Okay, so what is plane of symmetry? That is, in short, it is called POS, POS. What is plane of symmetry? If I draw imaginary plane in the crystal, if that plane divides the crystal in two parts, in such a two equal parts, in such a way that one part is mirror image of the other. Abhi ek example diya body ka, beech mein se agar plane se usko body ko cut kar diye to do equal parts mein divide ho gaya, and both parts are the mirror images of each other, then we said that the crystal is having plane of symmetry. Okay, so if suppose an imaginary plane divides the crystal in two parts, okay, lekin both parts should be equal, both parts should be mirror images of each other, then the crystal is said to have plane of symmetry. Abhi diagram dikha raha hu usse clear hoga. Agar ye sentence se clear nahi hua hai to figure dikha raha hu, figure se clear hoga. Okay, if suppose this is a crystal, if suppose this is a crystal, or this is the unit cell of the crystal, if suppose this is the vertical plane, okay, this is the vertical plane, and this plane, if suppose this plane divides this crystal in two equal part, matlab left wala part or right wala part, okay, if both parts are mirror images of each other, matlab ye crystal hai cubic, suppose this crystal is cubic
एंड दिस इज द इमेजिनरी प्लेन, वर्टिकल प्लेन, एंड दिस इमेजिनरी प्लेन डिवाइड्स दिस क्रिस्टल्स और डिवाइड दिस क्यूब इंटू टू रेक्टेंगुलर पार्ट्स, इक्वल रेक्टेंगुलर पार्ट्स. क्यूब है, क्यूब का ईच फेस क्या होता है, स्क्वायर. बीच में से काट दो क्यूब को. एक एक क्यूब दिखा रहा हूं सिंपल से मेरे, ये देखो कैमरे की तरफ देखो, ये है क्यूब. ओके, बीच में से इसको काट दूंगा, मतलब बीच में से मैंने प्लेन ड्रॉ किया और इसको काट दिया, तो टू इक्वल पार्ट्स में ये क्यूब डिवाइड होगा. ओके, सो इट मीन्स दैट दिस क्यूब इज हैविंग प्लेन ऑफ सिमेट्री. ओके, सो यहां पे हॉरिजॉन्टल प्लेन है, दिस इज द हॉरिजॉन्टल प्लेन. ओके, एंड दिस हॉरिजॉन्टल प्लेन डिवाइड्स दिस क्रिस्टल इन टू इक्वल पार्ट्स, टू इक्वल रेक्टेंगुलर पार्ट. सो और दूसरी चीज होगी ये वाला, ये क्रिस्टल को मैं हॉरिजॉन्टल प्लेन से भी दो पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं. ओके, आई कैन डिवाइड दिस क्रिस्टल इनटू टू पार्ट्स बाय टेकिंग हॉरिजॉन्टल प्लेन. ऐसे हॉरिजॉन्टल प्लेन, अगर क्रिस्टल को ऐसे काटा, ये क्रिस्टल है, इफ मैं उसको ब्रेक एकदम हॉरिजॉन्टली काट रहा हूं तो भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा, वन इज अपर पार्ट, अदर इज लोअर पार्ट. ओके, अपर पार्ट इज ऑल्सो रेक्टेंगुलर, लोअर पार्ट इज ऑल्सो रेक्टेंगुलर. मतलब क्यूब को बीच में से काटूंगा ऐसे, इफ सपोज बीच में से हॉरिजॉन्टल प्लेन है, सो दैट हॉरिजॉन्टल प्लेन कैन डिवाइड दिस क्रिस्टल इंटू टू रेक्टेंगुलर इक्वल पार्ट्स. सो इट मीन्स दैट दिस क्रिस्टल इज हैविंग प्लेन ऑफ सिमेट्री. और ये एक हॉरिजॉन्टल है, एकदम खड़े से काटो, वर्टिकली काटो दो इक्वल पार्ट, हॉरिजॉन्टली काटो दो इक्वल पार्ट. सो दिस इज कॉल्ड रेक्टेंगुलर प्लेन ऑफ सिमेट्री. मतलब अगर ये प्लेन क्या कर रहा है, क्रिस्टल को दो रेक्टेंगुलर पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है. अगर वर्टिकली काटोगे तो दो रेक्टेंगुलर इक्वल पार्ट्स, हॉरिजॉन्टली काटोगे तो दो रेक्टेंगुलर इक्वल पार्ट्स, अप एंड अप, टॉप एंड बॉटम वाला पार्ट, इधर लेफ्ट और राइट वाला पार्ट. सो दैट इज कॉल्ड रेक्टेंगुलर प्लेन ऑफ सिमेट्री. If suppose the plane is divide the crystal into two equal parts horizontally, okay, so then it is called rectangular plane of symmetry. Vertically भी होगा तो भी rectangular plane of symmetry. और एक तरीके से इसको divide कर सकते हैं. Okay, we can divide this crystal. Okay, one other way is there, and this way is if suppose I cut this crystal or I place this plane along the diagonal. Okay, if suppose I placed one plane along the diagonal and this diagonal plane is also divide the crystal in two equal parts. Okay, diagonally. Okay, so if suppose this is the plane. Okay, this plane is along the diagonal of this crystal and this diagonal plane can divide this crystal into two equal parts. Okay, so this crystal is said to have diagonal plane of symmetry. डायगोनल प्लेन ऑफ सिमेट्री. ओके, तो ये क्यूब है, इफ सपोज ये क्यूब है, उसको ऐसे डायगोनल काटो, अलोंग द डायगोनल काटो, फिर भी ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा. इफ सपोज दिस इज अ क्यूब, इफ दिस इज अ क्यूबिक क्रिस्टल, उसको डायगोनल के अलोंग में काटोगे, इस तरीके से डायगोनल के अलोंग में काटोगे तो भी ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा. बोथ पार्ट्स विल बी द मिरर इमेजेस ऑफ each other. Okay, so this is called diagonal plane of symmetry. Okay, so plane of symmetry means if we draw imaginary plane, that crystal will be divided into two parts and one part is mirror image of other. Okay, so we have seen two plane of symmetry. One is rectangular plane of symmetry. If plane divides the crystal into two equal rectangular parts, then it is said to have rectangular plane of symmetry. If the plane divides the crystal diagonally into two equal parts, then we say that the crystal is having diagonal plane of symmetry. Okay, so this is the plane of symmetry. Now we will see second symmetry element, that is axis of symmetry. Okay, now we will see the second symmetry element, that is axis of symmetry. So what is axis of symmetry? Okay, so if suppose axis of symmetry is a line about the crystal may be rotated that such that its appearance repeated more than once during complete rotation. Okay, very simple. Axis of symmetry is what? If suppose we draw a line through the crystal, okay, and that line, and if along that line we rotate the crystal, its appearance repeated more than once time into complete rotation. For example, this is the cube,
इफ सपोज दिस क्यूब आई हैव इफ आई विल रोटेट इफ सपोज द एक्सिस इन द मिडल इफ लाइन ड्रॉन इन द मिडल ऑफ दिस क्यूब इन इफ आई रोटेट दिस क्यूब थ्रू 90 degree देन दिस फेस विल कम इफ आई रोटेट अगेन थ्रू 90 degree देन दिस फेस विल कम If I rotate again this 90 degree, this phase will come. It means we can rotate this crystal and its appearance repeated more, repeated about 4 times. One time, 2 time, because this cube has 4 phases. Okay. And 4 equal phases. So if I rotate this at 360 degree, so this cube shows 4 phases in 360 degree rotation. Okay, it means this crystal will repeat 4 times one in one rotation. Okay, because cube has, suppose cube has 6 faces, 4 side faces and two top and bottom faces. If this cube I rotate through 360 degree, then 4 faces will come. Okay, so each face, okay, repeat through 90 degree. So 90 degree pe ek phase aaya. दूसरे 90 डिग्री पे एक फेस आया, तीसरे 90 डिग्री पे आया और चौथे 90, मतलब 360 रोटेशन में इस क्यूबिक के 4 फेजेस आए. इट मींस दैट दिस क्रिस्टल इज रिपीटेड 4 टाइम्स. ओके, दिस क्रिस्टल इज रिपीटेड 4 टाइम ड्यूरिंग 1 complete rotation. ओके, सो दिस इज कॉल्ड एक्सिस ऑफ सिमेट्री. एक्सिस ऑफ सिमेट्री मींस इज अ लाइन अबाउट विच क्रिस्टल मे बी रोटेटेड such that its appearance repeated more than once during the complete rotation. So there are 5 types of rotations. Okay, so first is we'll see two-fold axis rotation or dyad axis. What is two-fold? Two-fold means the crystal is repeated 2 times in 1 complete rotation. Okay, and that axis is called dyad axis. Okay, so if crystal is repeated, similar appearance of crystal repeated after 180 degree angle, because 360 degree rotation, okay, after 180 degree angle this crystal appearance is repeated. So this axis is called two-fold axis. In two-fold axis crystal repeated after 180 degree. Okay, so what is the example? Suppose this is crystal, okay, and this is the axis of rotation. Okay, this is the phase of the crystal. If we rotate 180 degree, this phase will again appear. Means similar appearance of crystal repeated 180 degree. Okay, but we can rotate this crystal only 2 times. Ek bar aayega, fir se 180 degree se rotate kiya to dusra phase aayega. For example, agar cube ko maine aisa rakha, just see that if I keep this cube in this way, so this phase is coming. Okay, the similar phase is in back side. If I rotate this is by 180 degree, then the next phase will come. It means that this phase will repeat, or this phase is repeated after 180 degree. Okay, it means that we can do only 2 rotation. Ek ho gaya aur ye dusra, that is called 2-fold rotation. Matlab sirf 2 bar ye crystal ki phase repeat ho gaya. Agar ek cubic crystal ko is tarike se rakha तो 180 डिग्री, ये जो फेस दिख रही है वो 180 डिग्री के बाद रिपीट होगी, मतलब 180 डिग्री रोटेशन के बाद रिपीट होगी. इसी तरीके से ये सिंपल डायग्राम में यही चीज बता रहा हूं. इफ सपोज आई रोटेट दिस क्यूबिक क्रिस्टल थ्रू एज, देन दिस फेस विल रिपीट आफ्टर 180 डिग्री. तो आई कैन से दैट दिस क्रिस्टल इज हैविंग 2-fold axis. ओके, दिस क्रिस्टल इज हैविंग 2-fold symmetry. Okay, so this crystal, this axis is called 2-fold axis, because the phase of the crystal is repeated after 180 degree. इस तरीके से ये cube है, उसको 180 degree से rotate किया तो ये phase आई, और यही phase अगर फिर से लाना है तो फिर से 180 degree से rotate करना पड़ेगा. It means that this crystal is repeated after 180 degree rotations. So this axis is called 2-fold axis. And rotation is called 2-fold rotation. 2-fold rotation मतलब 2 ही बार रिपीट हो रहा है. ये एक फेस फिर 180 डिग्री, ये एक फेस फिर 180 डिग्री से वो फेस. इस तरीके से अगर एजेस के थ्रू क्यूब को रोटेट किया, इस तरीके से अगर एजेस के थ्रू रोटेट किया तो 180 डिग्री के बाद ये फेस 180 डिग्री के बाद रिपीट होगी. ओके, इट मींस दैट दिस रोटेशन इज एन इज इक्वल टू 2, ओनली 2 रोटेशन, 1 and 2. सो दिस इज कॉल्ड 2-fold rotation, and the axis is called 2-fold axis. Okay, second one is
थ्री फोल्ड एक्सिस मीन्स क्रिस्टल इज रिपीटेड थ्री टाइम्स इन 360 डिग्री रोटेशन. क्रिस्टल इज रिपीटेड थ्री टाइम्स. थ्री टाइम्स मीन्स 360 डिवाइडेड बाय 3 120 डिग्री. इट मीन्स क्रिस्टल रिपीट आफ्टर 180 डिग्री ईच 120 डिग्री रोटेशन. ओके ईच 120 डिग्री रोटेशन क्रिस्टल रिपीट्स इन थ्री टाइम्स इन 360 डिग्री रोटेशन. तो 360 डिग्री में 120 डिग्री से रोटेट होगा. तो टोटल कितनी बार रोटेट होगा क्रिस्टल? तीन टाइप और वो सेम फेस तीन बार अपियर होगी इस तरीके से. इफ सपोज दिस इज द क्रिस्टल एंड इफ आई रोटेट दिस क्रिस्टल थ्रू कॉर्नर्स, दिस इज वन कॉर्नर एंड दिस इज अनदर कॉर्नर. ओके एंड दिस इज एक्सिस ऑफ रोटेशन. ओके दिस इज एक्सिस एंड दैट एक्सिस इज ऑल्सो कॉल्ड ट्रायड एक्सिस बिकॉज थ्री फोल्ड. थ्री मीन्स ट्रायड, टू मीन्स डायड. ओके दिस इज द एक्सिस. ओके दिस इज द एक्सिस ऑफ रोटेशन. इफ आई रोटेट दिस क्रिस्टल थ्रू 120 डिग्री इट इज रिपीटेड, इट विल रिपीट थ्री टाइम्स इन 360 डिग्री रोटेशन. तो कंप्लीट वन रोटेशन के लिए ये जो क्रिस्टल रहेगा, कंप्लीट वन रोटेशन के लिए ये जो क्रिस्टल रहेगा वो थ्री टाइम्स रिपीट होगा 120. इस क्रिस्टल को अगर ऐसा रखता हूँ मैं, देखो ये क्यूब, इस क्यूब को अगर ऐसा रखता हूँ ठीक है, और एक्सिस अगर कॉर्नर से है तो इसको तीन बार, एक बार, दो बार और तीन बार, इस तरीके से जब तीन बार इसको रोटेट करूंगा तब जाके ये कंप्लीट रोटेशन में इसके तीन बार अपीयरेंस रिपीट होगा. ओके जैसे उसका दो बार था, ये फेस उसका दो बार था. अगर इसी क्यूबिक क्रिस्टल को इस तरीके से रोटेट किया मैंने थ्रू द कॉर्नर्स रोटेट किया तो तीन बार अपीयर होगा ये. सिमिलर अपीयरेंस ऑफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 120 डिग्री. सो इट इज कॉल्ड थ्री फोल्ड रोटेशन. ओके थ्री फोल्ड एक्सिस एंड द एक्सिस इज कॉल्ड थ्री फोल्ड एक्सिस and rotation is called three fold rotation. It means that you can rotate this crystal through 120 degree and after each 120 degree the face will repeat and for complete rotation of 360 degree it will repeat three times. Crystal phases repeat three times in 360 degree rotation because each same appearance is repeated after 120 degree. So in 360 degree how many 120 degree divided by 360 divided by 120 degree 3 rotation. So 3 rotation mein os crystal appearance same hoga, crystal ka side appearance same hoga. Is tarike se agar ye cube crystal hai aisa rakha to 3 bar, ek bar, do bar, 3 bar, is tarike se 3 bar appearance hoga uska, same appearance 3 bar hoga through 120 degree angle. So it is called three fold axis or triad axis. Okay. Now fourth axis of symmetry is four fold axis or tetrad axis. मतलब same cube लो, लेकिन each 90 degree के बाद cube का face repeat हो रहा है. Each 90 degree के बाद. If similar appearance of the crystal repeated after 90 degree angle, then it is called for 90 degree angle. मतलब 90 चार times four fold. 90 total 360. ओके इफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर ईच 90 डिग्री, द फेज ऑफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 90 डिग्री, इफ द क्रिस्टल अपियर सेम आफ्टर रोटेटिंग 90 डिग्री देन इट इज कॉल्ड फोर फोल्ड सिमेट्री एंड द एक्सिस इज कॉल्ड फोर फोल्ड एक्सिस. सपोज ये क्यूब है और बीच में इसका एक्सिस है. इफ सपोज दिस इज क्यूब एंड बीच में इसका एक्सिस है तो ये एक फेज है. फिर उसको 90 डिग्री से रोटेट किया तो ये वाली फेज आएगी. फिर उसको 90 डिग्री से रोटेट किया तो पीछे वाली फेज आएगी. फिर उसको 90 डिग्री से रोटेट किया तो लेफ्ट वाली फेज आएगी. इसका मतलब चार फेजेस एडजेसेंट फेजेस हैं. तो चारों फेजेस ईच फेज इक्वल है तो एवरी 90 डिग्री एक एक फेज आती जाएगी. इसका मतलब ये क्रिस्टल रिपीट होते जाएगा आफ्टर ईच 90 डिग्री एंगल. ये सपोज करो ये क्यूब है. अब इसको ऐसा रख रहा हूं तो ये एक फेज है ठीक है और बीच में से एक्सिस है इसके. सपोज यहां पर कैमरे की तरफ देखो, यहां पर ये क्यूब है, ये एक फेस है फ्रंट फेस और बीच में से एक्सिस रखा तो ये 90 डिग्री को अगर इसको ऐसे रोटेट करूंगा तो ये फेस आएगी 90 डिग्री सेम फेस. फिर 90 डिग्री से ऐसे रोटेट करूंगा तो ये तीसरी फेस आएगी सेम फेस. फिर 90 डिग्री से रोटेट करूंगा ये. तो कंप्लीट 360 डिग्री में कितने फेजेस आएंगे? चार फेजेस. मतलब ये चारों फेजेस इस तरीके से क्रिस्टल रखा और बीच में एक्सिस ऑफ रोटेशन है सेम. जैसे फिगर देखो यहाँ पे,
बीच में एक्सिस ऑफ रोटेशन है और ये क्यूब के फेसेस है, 90 डिग्री ये दूसरी फेस आ गई, फिर 90 डिग्री ये तीसरी फेस आ गई, फिर 90 डिग्री चौथी, और ये क्रिस्टल क्या है, सेम तरीके से फेजेस आर इक्वल, क्यूब में फेजेस आर इक्वल होते हैं, तो ये जो क्यूब के फेजेस है आफ्टर ईच 90 डिग्री सेम अपीयरेंस होगा क्रिस्टल, ये ऐसा देखो स्क्वायर दिख रहा है, फिर 90 डिग्री का फिर से स्क्वायर दिखेगा, फिर 90 डिग्री का फिर से स्क्वायर दिखेगा। तो इस तरीके से सिमिलर अपीयरेंस ऑफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 90 डिग्री, अगर बीच में एक्सिस ऑफ रोटेशन रखा तो चार बार एक कंप्लीट रोटेशन के लिए चार बार क्रिस्टल सेम तरीके से अपियर होगा 90 डिग्री से। सो दैट इज कॉल्ड द क्रिस्टल इज हैविंग फोर फोल्ड एक्सिस ऑफ सिमेट्री, टेट्राड एक्सिस, एंड द रोटेशन इज कॉल्ड फोर फोल्ड रोटेशन मतलब चार बार रोटेशन होगा और सेम तरीके से क्रिस्टल रिपीट होगा, थ्री फोल्ड मतलब तीन बार रोटेशन होगा और सेम क्रिस्टल तरीके से क्रिस्टल, टू फोल्ड रोटेशन मतलब ये वाला है, ये इस तरीके से अगर क्यूब क्रिस्टल को रेखा और एजेस पे से रोटेट किया, ये एक बार रोटेट होगा ये वाली फेस और फिर ये फेस, इस तरीके से रखा तो कंप्लीट सिर्फ दो ही रोटेशन होगा, इस तरीके से रोटेट किया तो चार रोटेशन होंगे, और अगर इस तरीके से रोटेट किया तो तीन रोटेशन होंगे ये इस तरीके से। ओके, सो एक ही क्यूब में ये सब रोटेशंस होंगे, तो ए क्यूबिक क्रिस्टल हैज पजेसेस ऑल थ्री टाइप्स ऑफ एक्सिस ऑफ सिमेट्री, टू फोल्ड रोटेशन, थ्री फोल्ड रोटेशन, फोर फोल्ड रोटेशन, ये फोर फोल्ड एक्सिस, तो ये तीनों एक्सिस क्यूब में एग्जिस्ट हो गए, डिपेंड करता है कि एक्सिस कहां से है। ओके, एक्सिस अगर ऐसे कॉर्नर से है तो दो बार, मिडल से है तो चार बार, और यहां से अगर दोनों कॉर्नर पकड़ के है तो तीन बार, इस तरीके से। ओके, तो ये हो गया एक्सिस ऑफ सिमेट्री फोर फोल्ड एक्सिस, और एक एक्सिस होता है दैट इज कॉल्ड सिक्स फोल्ड एक्सिस, फाइव फोल्ड और सेवन फोल्ड के सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती है क्रिस्टल में, इसका भी रीजन है लेकिन अभी नहीं बताऊंगा, वो बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टू फोल्ड एक्सिस होता है, थ्री फोल्ड एक्सिस होता है, फोर फोल्ड एक्सिस होता है, और डायरेक्ट सिक्स फोल्ड होता है, फाइव फोल्ड एक्सिस नहीं होता। मतलब सिक्स फोल्ड एक्सिस किस में होता है, सिक्स फोल्ड एक्सिस होता है हेक्सागोनल में, मतलब सिमिलर अपीयरेंस ऑफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 60 डिग्री एंगल से सिमिलर फेज रिपीट होता है। तो कितनी बार रिपीट होना पड़ेगा उसको, 60 × 6 = 360, छह बार रिपीट होगा, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सिक्स फोल्ड एक्सिस और हेक्साड एक्सिस। सो हेक्साड एक्सिस में, सिक्स फोल्ड एक्सिस में क्रिस्टल रिपीट होगा आफ्टर ईच 60 डिग्री, आफ्टर एवरी 60 डिग्री ऑफ एंगल, 60 × 6 = 360, तो आफ्टर एवरी 60 डिग्री द क्रिस्टल फेज विल रिपीट इन कंप्लीट टोटल 360 डिग्री एंगल, इट विल रिपीट सिक्स टाइम्स, 60 × 6 = 360। तो हेक्सागोन देखो, हेक्सागोन में कितने फेजेस होते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 फेजेस, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो ये हेक्सागोन का, और एंगल कितना होता है 60 डिग्री, तो एक बार इसको 60 डिग्री से रोटेट करेंगे दूसरा फेस सामने आएगा, फिर 60 डिग्री से रोटेट करेंगे तीसरा फेस सामने आएगा, फिर ऐसे छह फेजेस है, तो ऐसे पूरे कंप्लीट 360 रोटेशन के लिए हमको छह बार रोटेट करना पड़ेगा हेक्सागोनल को, तो सेम फेज आएंगे सामने। इट मींस दैट सिमिलर अपीयरेंस ऑफ हेक्सागोनल क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 60 डिग्री एंगल। ओके, इट मींस दैट हेक्सागोन हैज सिक्स फोल्ड एक्सिस सिमेट्री, और हेक्सागोन हैज सिक्स फोल्ड एक्सिस, ये एक्सिस है, ये पहले फेज है, 60 डिग्री से रोटेट करेंगे इधर तो ये आएगा, फिर 60 डिग्री से ये फेज आएगा, फिर पीछे वाला, फिर ये, तो टोटल छह फेजेस है, तो ईच 60 डिग्री एंगल में ये छह के छह फेजेस रिपीट हो गए, मतलब टोटल 360 रोटेशन के लिए ईच फेज ऑफ दिस क्रिस्टल, हेक्सागोनल क्रिस्टल रिपीटेड सिक्स टाइम्स इन 360 डिग्री एट एवरी 60 डिग्री फॉर एवरी 60 डिग्री एंगल। तो हम क्या बोलेंगे, दिस हेक्सागोनल क्रिस्टल हैज सिक्स फोल्ड एक्सिस एंड सिक्स फोल्ड एक्सिस रोटेशन, रोटेशन इज कॉल्ड सिक्स फोल्ड रोटेशन। ओके, सो इस तरीके से वी हैव सीन एक्सिस ऑफ सिमेट्री एंड देयर टाइप्स। ओके, तो एक्सिस ऑफ सिमेट्री इज टू फोल्ड एक्सिस, थ्री फोल्ड एक्सिस, फोर फोल्ड एक्सिस, सिक्स फोल्ड एक्सिस एंड फॉर एन फोल्ड एक्सिस। ओके, एक जनरल टर्म बोल रहा हूं, एन फोल्ड एक्सिस, इट मीन्स इफ क्रिस्टल is repeated, if crystal or if similar appearance of crystal is repeated after 360 degree by n angle about an axis, then axis is called n-fold. General में बोल रहा हूँ, n-fold axis किसको बोलेंगे, if crystal repeated by an angle 360 degree by n, if n is equal to 2, 2-fold. यहाँ पे देखो n 2 रखो तो 360 divided by 2 मतलब 180 degree से rotation होगा दो बार, तो n equal to 2,
एन इक्वल टू थ्री रखो तो 120, 120, 120, 120, तीन बार. इफ एन इज इक्वल टू थ्री देन थ्री फोल्ड ऑफ रोटेशन 120, 120, 120. इफ एन इज इक्वल टू फोर इट मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन. सो 360 डिवाइडेड बाय फोर इज 90, 90, 90, 90, 90, फोर टाइम्स रोटेशन. इट मीन्स फोर फोल्ड एक्सिस, इट मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन. अब एन इज इक्वल टू सिक्स, सिक्स टाइम्स, तो 60 डिग्री, 60, 60, 60, 60, 60, 60, हेक्सागन. ओके, सो दिस इज द जनरल फॉर्मूला एंड दिस इज द जनरल डेफिनेशन. इफ सिमिलर अपीयरेंस ऑफ क्रिस्टल रिपीटेड आफ्टर 360 डिग्री बाय एन एंगल अबाउट एन एक्सिस देन द क्रिस्टल इज सेट टू हैव एन फोल्ड एक्सिस सिमेट्री. ओके, तो इस तरीके से वी हैव सीन सिमेट्री एलिमेंट्स. ओके, सो देयर एक्सिस ऑफ, वी हैव सीन प्लेन ऑफ सिमेट्री एंड देन वी हैव सीन एक्सिस ऑफ सिमेट्री. सो प्लेन ऑफ सिमेट्री वी हैव सीन हॉरिजॉन्टल प्लेन, वर्टिकल प्लेन एंड डायगोनल प्लेन. एंड वी हैव सीन द एक्सिस ऑफ सिमेट्री. ओके, एंड एक्सिस ऑफ सिमेट्री वी हैव सीन टू फोल्ड एक्सिस, थ्री फोल्ड एक्सिस, फोर फोल्ड एक्सिस, सिक्स फोल्ड एक्सिस एंड एन फोल्ड एक्सिस. नाउ वी विल सी द थर्ड सिमेट्री एलिमेंट, दैट इज कॉल्ड सेंटर ऑफ सिमेट्री. सेंटर ऑफ सिमेट्री, सो वॉट इज सेंटर ऑफ सिमेट्री? ओके, सो सिंपल डेफिनेशन इज सेंटर ऑफ सिमेट्री इज अ पॉइंट दैट एनी अ पॉइंट दैट एनी लाइन ड्रॉ थ्रू इट, इट टचेज द सर्फेस ऑफ क्रिस्टल एट इक्वल डिस्टेंस इन बोथ डायरेक्शन. सो ये सेंटेंस जो लिखा है उससे कुछ समझ में नहीं आया होगा, आई विल शो द डायग्राम, उस डायग्राम से वो क्लियर होगा. ओके, दिस विल बी क्लियर बाय दिस डायग्राम. इफ सपोज दिस इज क्रिस्टल एंड दिस इज द सेंटर पॉइंट. ओके, सेंटर ऑफ सिमेट्री इज अ पॉइंट, ये पॉइंट, दिस इज द पॉइंट दैट एनी लाइन ड्रॉ थ्रू इट. इफ सपोज दिस, दिस टू आर द लेफ्ट एंड राइट फेजेस, दिस इज द लेफ्ट एंड राइट फेजेस ऑफ दिस क्रिस्टल एंड दिस इज द टॉप एंड बॉटम फेज ऑफ दिस क्रिस्टल एंड दिस इज द सेंटर पॉइंट. ओके, दिस इज द सेंटर पॉइंट, दिस इज अ पॉइंट दैट एनी लाइन ड्रॉन थ्रू इट. इफ सपोज आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, दिस इज वर्टिकल लाइन, दिस इज द वर्टिकल लाइन ड्रॉन थ्रू दिस पॉइंट. सो दिस लाइन इज टचेस टू अप एंड डाउन सर्फेस ऑफ दिस क्रिस्टल, अप एंड डाउन सर्फेस, टॉप एंड बॉटम सर्फेस ऑफ दिस क्रिस्टल. ओके, इफ सपोज आई विल ड्रॉ द हॉरिजॉन्टल लाइन, दिस वन, दिस हॉरिजॉन्टल लाइन टचेस द लेफ्ट एंड राइट सर्फेस ऑफ दिस क्रिस्टल. ओके, लेफ्ट एंड राइट सर्फेस ऑफ द क्रिस्टल. इफ सपोज आई विल ड्रॉ दिस लाइन, देन दिस लाइन टचेस द सर्फेस ऑफ फ्रंट एंड बैक सर्फेस, लेफ्ट एंड राइट, टॉप एंड बॉटम एंड फ्रंट एंड बैक. ओके, सो दिस वर्टिकल लाइन टचेस टॉप एंड बॉटम सर्फेस, दिस हॉरिजॉन्टल लाइन टचेस लेफ्ट एंड राइट सर्फेस ऑफ दिस क्रिस्टल एंड दिस स्लैंटेड लाइन टचेस फ्रंट एंड बैक सर्फेस ऑफ द क्रिस्टल. इट मीन्स दैट दिस, इफ आई ड्रॉ द लाइन ओके थ्रू दैट पॉइंट, इट शुड टच बोथ द सर्फेस एट इक्वल डिस्टेंस. मीन्स द डिस्टेंस बिटवीन दिस, द लाइन ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द पॉइंट, दिस सेंटर पॉइंट टू द पॉइंट एट विच इट टचेस टू द सर्फेस एंड द डिस्टेंस बिटवीन फ्रॉम द सेंटर पॉइंट टू द पॉइंट एट विच इट टचेस टू द सर्फेस, दिस शुड बी इक्वल. मतलब अपर, ऊपर वाली सर्फेस और सेंटर पॉइंट और नीचे वाली सर्फेस और सेंटर पॉइंट से जितना डिस्टेंस है सेम डिस्टेंस होना चाहिए, या फिर लेफ्ट वाली सर्फेस से जितना डिस्टेंस है सेंटर पॉइंट से, वैसे ही राइट वाली सर्फेस से जितना डिस्टेंस है सेंटर वाले पॉइंट से, तो ये लेंथ शुड बी इक्वल, तो हम बोलेंगे कि सेंटर ऑफ सिमेट्री है. मतलब अगर एक क्रिस्टल है उसके बीच में, अगर ये क्यूब है इसके बीच में अगर सेंटर पॉइंट है, तो सेंटर पॉइंट से सारे फेजेस इक्वल डिस्टेंस पे होने चाहिए. सेंटर पॉइंट से ईच फेज शुड बी एट इक्वल डिस्टेंस, देन वी कैन से दैट द क्रिस्टल पजेसेस सेंटर ऑफ सिमेट्री. अगर इक्वल डिस्टेंस पे नहीं है तो सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है. कोई भी बॉक्स, इस बॉक्स के अंदर अगर सेंटर पॉइंट है तो सेंटर पॉइंट से ईच फेज का डिस्टेंस, दिस फ्रॉम दिस सेंटर पॉइंट ईच द डिस्टेंस ऑफ ईच फेस ऑफ द क्रिस्टल शुड बी सेम, इक्वल डिस्टेंस पे. अगर मैं लाइन ड्रॉ करता हूं इस पॉइंट से, तो ऊपर जितना डिस्टेंस है उतना ही नीचे डिस्टेंस होना चाहिए, जितना लेफ्ट में डिस्टेंस है उतना ही राइट में होना चाहिए, जितना फ्रंट वाले इसमें डिस्टेंस है उतना ही बैक में होना चाहिए. इट मीन्स दैट ऑल द सर्फेसेस ऑफ दिस क्रिस्टल शुड बी एट द इक्वल डिस्टेंस फ्रॉम दिस सेंटर पॉइंट, देन वी कैन से दैट द क्रिस्टल इज having center of symmetry. So any crystal has only one center of symmetry. कोई भी crystal हो एक ही center रहेगा, ऐसा नहीं 10 center रहेगा. ये cube है तो cube में भी एक ही center रहेगा बीच में, body center. Okay, so every crystal or any crystal has only one center.
सो एनी क्रिस्टल हैज ओनली वन सेंटर ऑफ सिमेट्री, इतना याद रखो, एनी क्रिस्टल इज हैज ओनली वन सेंटर ऑफ सिमेट्री. ओके, सो दिस इज वॉट वी हैव स्टडीड. नाउ फर्स्ट इज वॉट, प्लेन ऑफ सिमेट्री, प्लेन डिवाइड करता है क्रिस्टल्स को. सेकेंड, एक्सिस ऑफ सिमेट्री, टू फोल्ड, थ्री फोल्ड, फोर फोल्ड, सिक्स फोल्ड, ओके, एंड एन फोल्ड एक्सिस. नाउ दिस इज सेंटर ऑफ सिमेट्री, देयर शुड एग्जिस्ट अ सेंटर पॉइंट दैट इज इक्वेलेंट टू फ्रॉम ईच फेस ऑफ दिस क्रिस्टल, देन द क्रिस्टल इज सेट टू हैव सेंटर ऑफ सिमेट्री. ओके, सो दीज आर सिमेट्री एलिमेंट्स. ओके, सो वी हैव सीन थ्री सिमेट्री एलिमेंट्स, प्लेन ऑफ सिमेट्री, एक्सिस ऑफ सिमेट्री एंड सेंटर ऑफ सिमेट्री. नाउ वी विल सी द सिमेट्री ऑपरेशंस. सिमेट्री ऑपरेशंस, वॉट आर सिमेट्री ऑपरेशंस? ओके, सो सिंपल डेफिनेशन इज, इफ द ऑपरेशन इज अप्लाइड टू द क्रिस्टल शुड बी इनवेरियंट. मतलब कोई भी, अगर मैं इस क्रिस्टल को, इस क्यूब को मैं रोटेट करता हूं, इन्वायरमेंट इसका चेंज नहीं होना चाहिए. ओके, तो इट इज कॉल्ड रोटेशन सिमेट्री. कौन सा ऑपरेशन? रोटेट कर रहा हो तो रोटेशन ऑपरेशन, डिस्प्लेस कर रहा हो तो ट्रांसलेशन ऑपरेशन, इस क्रिस्टल को रिफ्लेक्ट कर रहा हो तो रिफ्लेक्शन ऑपरेशन, इस क्रिस्टल को इन्वर्ट कर रहा हो तो इन्वर्शन ऑपरेशन. सो सिमेट्री ऑपरेशन कौन कौन से हो सकते हैं? रोटेशन, रिफ्लेक्शन, ओके, ट्रांसलेशन, रोटेशन, रिफ्लेक्शन, इन्वर्शन. इसको अगर मैं कुछ इस क्रिस्टल में लैटिस पॉइंट से उसको कुछ डिस्प्लेस कर रहा हूं तो उसका सराउंडिंग चेंज नहीं होना चाहिए. द क्रिस्टल शुड बी इनवेरियंट. चेंज हुआ तो सिमेट्री है क्या? नहीं. चीजें अगर चेंज होती है तो सिमेट्री है क्या? नहीं है. सो इट शुड नॉट बी चेंज, इट शुड नॉट बी वैरी, इट शुड बी इनवेरियंट. इफ आई रोटेट दिस क्रिस्टल, इसको अगर मैं 90 डिग्री से रोटेट करूंगा तो ये फेस फिर से आ रही है, इसका मतलब इनवेरियंट है ये. चेंज हो रहा है क्या ये क्रिस्टल? नहीं. सो सिमेट्री ऑपरेशन इज दैट ऑपरेशन व्हेन अप्लाइड टू द क्रिस्टल लीव्स द क्रिस्टल इनवेरियंट. क्रिस्टल शुड नॉट बी चेंज. इफ आई ट्रांसलेट दैट क्रिस्टल, एक जगह से दूसरे जगह डिस्प्लेस कर रहा हूं, लैटिस पॉइंट्स को चेंज नहीं होना चाहिए. इफ आई रोटेट दैट क्रिस्टल, दैट शुड नॉट, क्रिस्टल शुड नॉट बी चेंज. इफ सपोज आई इन्वर्ट दैट क्रिस्टल, क्रिस्टल शुड नॉट बी चेंज एंड और क्रिस्टल इन्वायरमेंट शुड नॉट बी चेंज. सो दिस इज कॉल्ड सिमेट्री ऑपरेशन. सिमेट्री ऑपरेशन मीन्स इट इज द ऑपरेशन विच वेन वी अप्लाइड टू द क्रिस्टल इट लीव्स द क्रिस्टल इनवेरियंट. क्रिस्टल शुड नॉट बी चेंज्ड. ओके, इट मीन्स दैट इन्वायरमेंट ऑफ क्रिस्टल स्ट्रक्चर रिमेन्स द सेम. इनवेरियंट मीन्स शुड नॉट चेंज, रिमेन्स द सेम. ओके, इफ वी अप्लाई द सिमेट्री ऑपरेशन टू द क्रिस्टल, एनी सिमेट्री ऑपरेशन, क्रिस्टल चेंज नहीं होना चाहिए, क्रिस्टल के एटम्स का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, क्रिस्टल के लैटिस पॉइंट्स का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, तो ही उस क्रिस्टल्स को बोलेंगे कि ये क्रिस्टल सिमेट्री पजेस करता है. और जो ऑपरेशन हम कर रहे हैं, अगर हम ट्रांसलेशन कर रहे हैं, रोटेशन कर रहे हैं, इन्वर्शन कर रहे हैं, ओके, या फिर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन ऑपरेशन है, तो क्रिस्टल का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए. ओके, सो देयर आर बेसिकली फोर टाइप्स ऑफ सिमेट्री ऑपरेशन. व्हाट आर दे? ट्रांसलेशन, रिफ्लेक्शन, रोटेशन एंड इन्वर्शन. सो देयर आर फोर टाइप्स ऑफ सिमेट्री ऑपरेशन: ट्रांसलेशन, रिफ्लेक्शन, रोटेशन एंड इन्वर्शन. सो व्हाट इज ट्रांसलेशन? सिंपल डेफिनेशन, इट इज द सिमेट्री ऑपरेशन विच वेन अप्लाइड टू द लैटिस पॉइंट गिव्स अ न्यू लैटिस पॉइंट, बट दैट लैटिस पॉइंट शुड हैव सिमिलर सराउंडिंग लाइक फर्स्ट लैटिस पॉइंट. एक लैटिस पॉइंट लिया, एग्जाम्पल भी दूंगा, डायग्राम से भी समझाऊंगा, अब सिर्फ वर्डिंग से समझा रहा हूं, ठीक है? सो इट इज द सिमेट्री ऑपरेशन विच वेन अप्लाइड टू द लैटिस पॉइंट. ओके ओके, दैट लैटिस पॉइंट आई विल ट्रांसलेट टू अदर लैटिस पॉइंट. ओके, वो लैटिस पॉइंट को अप्लाई किया और नया लैटिस पॉइंट मिला, लेकिन नया लैटिस पॉइंट जो मिला है उसका भी सराउंडिंग सेम होना चाहिए. ऐसा नहीं कि उसके आजूबाजू, अगर पहले के आजूबाजू चार लैटिस पॉइंट है तो दूसरे के आजूबाजू 10 है, या फिर शेप बिगड़ गया, ऐसा नहीं होना चाहिए. इसका मतलब इट इज द सिमेट्री ऑपरेशन व्हेन वी अप्लाई टू द लैटिस पॉइंट. ट्रांसलेशन मतलब ट्रांसलेट करना एक जगह से दूसरे जगह. ओके, ट्रांसलेट कर रहा हूं एक लैटिस पॉइंट को दूसरे लैटिस पॉइंट में, लेकिन वो करते वक्त क्रिस्टल का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, लैटिस का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, द इन्वायरमेंट शुड बी द सेम. Then we can say that the crystal possesses translation symmetry. Okay, very simple example. These are the lattice point. Okay, so these are the lattice point, and you know that what are lattice point? Lattice points are the points which determine the position of atoms, molecules, or ions. These are called lattice points. If suppose these are lattice points, if suppose this is the lattice point, I just named it as P. This is the P lattice point, and the origin is O.
and this is the O, because the crystal, the lattice arrangement is started from this. So I can, if I say this is at origin, this lattice point is at origin and this lattice point is at point P. Okay, if suppose the position vector of this lattice point with respect to origin is suppose R bar or R vector. R vector means the position vector of this lattice point with respect to origin. This lattice point, I can say this lattice point is at the origin, and this is the lattice point belong to the point P. Okay, and R is the position vector of this lattice point with respect to the origin. If suppose I am translating this lattice point to this position, to this position, Q position. Translating means I am shifting to this lattice point to the new position. If suppose I am shifting this lattice point to Q position, and this vector is called translation vector. Translation vector means this vector is required to translate the lattice point from their original position to the new position. So Q is the new position of the lattice point, P is the original position of lattice point, and I am translating with T. T means translation vector. So translation vector is direction mein. So I am translating this lattice point P to position Q. It means that ye lattice point agar Q par aa gaya to Q ka surrounding change hua kya? Nahi, dekho Q ke aaju baju char lattice point hai, P ke bhi aaju baju char lattice point, matlab surrounding is not going to be changed. It means that the involvement of this new lattice point should not be changed. Then we can say that this crystal structure or this crystal lattice is having translation symmetry. Okay, so Q yahan par aa gaya. तो अभी Q यहां पे आ गया तो उसका पोजीशन वेक्टर क्या हो गया? इफ सपोज दिस इज द पोजीशन वेक्टर O टू Q, पोजीशन वेक्टर ऑफ P इज R बार, सपोज पोजीशन वेक्टर Q इज R डैश बार, ओके, एंड T इज ट्रांसलेशन वेक्टर, बिकॉज आई एम ट्रांसलेटिंग द लैटिस पॉइंट फ्रॉम P टू Q अलोंग दिस लाइन PQ. आई एम ट्रांसलेटिंग दिस लैटिस पॉइंट फ्रॉम P टू Q अलोंग दिस वेक्टर, डैश वेक्टर इज कॉल्ड ट्रांसलेशन वेक्टर विच डिस्क्राइब द ट्रांसलेशन ऑफ लैटिस पॉइंट. Okay, and the position vector of P is R bar and position vector of Q is R dash bar. So according to vector law of addition, ye dekho ye vector ka direction yahan se yahan hai, O se P, R, phir P se Q mein ye vector ka direction, aur is vector ka direction R dash ka opposite hai. So according to vector law of addition, R bar plus T is equal to R dash. Okay, because R, the direction of R dash vector is opposite to the vector of T dash, T and R. Okay, so according to the vector law of addition, R plus T is equal to R dash. Okay, so R dash is equal to R plus T, and T is called translation vector. It means that if I am translating the lattice point P from position P to Q, the involvement is not going to change. The crystal involvement or lattice involvement of that second lattice point, if I am translating from P to Q, the involvement is not going to change. It means that if I translate, it is the symmetry operation which I applied to the lattice point. Yeah, lattice point ko apply kiya, we will get new lattice point that has identical surrounding with respect to first. Okay, like first lattice point. So I am getting the identical surrounding. Even I am translating the lattice point from P to Q, and T is called translation vector. So is tarike se hota hai translation operation, translation symmetry operation. If I am translating, if I am shifting one lattice point to other lattice point, the involvement will not going to be changed. Aur isi ko hum ek seven symbol se bhi denote karte hai, ye wala seven symbol. To is seven symbol ko bolte hai motif. Motif means kya hota hai? Group of atoms and molecule. We can, in crystallography, we can represent group of atoms with the symbol seven. This seven is we can represent, and this is also called motif. Group of atoms or molecule is called motif, and we can represent the symbol by seven in crystallography. So ye seven hai, group of atoms matlab motif, motif matlab group of atom. So ye group of atom matlab motif hai seven. Isko translate kar raha hu yahan leke jao, fir se seven dikh raha hai, fir usko translate kar raha hu yahan leke ja raha hu, fir se seven dikh raha hai. Iska matlab ye jo group of atoms ka surrounding change ho raha kya nahi, wo seven hai to seven hi dikh raha, and I am translating along this direction. This is the translation vector. If I am translating the group of atoms, that is called motif. If I am translating this motif in this direction, in this direction means this is the direction of translation vector. If I am translating motif in this direction, I am getting the same motif here, same motif here, same motif here.
with the equal distance. It means that motif is, and it means the group of elements is repeating along the translation vector. मतलब translate कर रहा हो फिर भी group of element change हो रहे का नहीं, environment change हो रहे का नहीं. अगर ये 7 है तो इधर भी 7 है, इधर भी 7 है. ट्रांसलेट कर रहा हूं, इन्वायरमेंट चेंज नहीं हो रहा. तो ट्रांसलेट करने के बाद ग्रुप ऑफ एटम्स, मोटिफ या लैटिस पॉइंट्स का इन्वायरमेंट चेंज नहीं होगा तो उसको बोलेंगे हम ट्रांसलेशन सिमेट्री ऑपरेशन. तो ये हो गया ट्रांसलेशन सिमेट्री ऑपरेशन. सेकेंड ऑपरेशन जो है रिफ्लेक्शन. ओके, रिफ्लेक्शन मतलब अगर मैं क्रिस्टल में कोई एक लाइन ड्रॉ करूंगा तो एक पार्ट का रिफ्लेक्शन दूसरे पार्ट का में आ रहा है. इट मीन्स दैट it is divide it, if suppose I draw a line, this is the crystal lattice is said to have a reflection symmetry if there is a exist a line or plane which divide into two identical halves. अभी बताएं, same अगर ये cube है, cube को बीच में से काटता हूं तो two equal part में, या फिर ऐसे काटता हूं horizontally to two equal part में divide, या diagonally काटता हूं तो two equal. It means that the crystal is having a line which can divide the crystal into two identical half, just same as that we have seen in plane of symmetry. Plane of symmetry में जो देखा था वही symmetry operation है, reflection symmetry operation. A crystal is said to have reflection symmetry if there is exist a plane or line in the lattice which divide into two identical halves which are mirror images of each other. यही अगर इस crystal में एक line है जो इस क्रिस्टल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है, एंड बोथ आर दी मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. ऐसे अगर बीच से काटता हो तो मिरर इमेजेस, या फिर ऐसे हॉरिजॉन्टली काटता हो तो मिरर इमेजेस. ओके, सो इफ देयर इज अ लाइन और प्लेन विच कर्व्स और विच डिवाइड्स द क्रिस्टल इनटू टू आइडेंटिकल हाफ्स विच आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. ओके, फॉर एग्जाम्पल सर्कल, जस्ट आई एम कोटिंग अ वन एग्जाम्पल सर्कल. इफ आई एम cutting this circle, if suppose draw a line in between that, this is a diameter. If I draw the line this between that, if I cut the crystal along this line, then this line will divide the crystal into two equal parts, equal halves, and both are the mirror images of each other. मतलब circle को ऐसे horizontal line से divide करोगे तो दो equal part में divide होगा, और एक part को mirror के सामने लेके जाओगे तो दूसरा part हमको reflect, तो ऊपर वाले part को mirror में देखोगे तो नीचे वाले part के समान दिखेगा. ओके, इट मींस दैट सर्कल इज हैविंग रिफ्लेक्शन सिमेट्री. ओके, देयर एग्जिस्ट वन लाइन, दिस देयर एग्जिस्ट वन इमेजिनरी लाइन विच डिवाइड द सर्कल इनटू टू इक्वल पार्ट. ये तो लाइन हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, वर्टिकल भी हो सकती है. वर्टिकल से काटोगे सर्कल को तो टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा. और ग्रुप ऑफ एटम्स कैसे दिखते हैं रिफ्लेक्शन सिमेट्री में, ये देखो मोटिफ. ओके, दिस इज मोटिफ. मोटिफ मीन्स ग्रुप ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स, दिस इज मोटिफ. इफ सपोज इन रिफ्लेक्शन सिमेट्री हाउ दिस मोटिफ लुक लाइक, जस्ट इन्वर्टेड. मिरर में कैसे दिखता है रिफ्लेक्शन हमारा, इन्वर्टेड. साथ कैसे दिखेगा मिरर में, ऊसा ऐसा, मतलब लेफ्ट वाला पार्ट राइट में दिखेगा. ये जो ऊपर वाला लेफ्ट पार्ट है वो राइट में दिखेगा, और ये पार्ट लेफ्ट और राइट. मिरर में इमेज कैसी बनती है, अगर तुम सीधा देखो तुम्हारा लेफ्ट पार्ट राइट में दिखता है, राइट पार्ट लेफ्ट में दिखता है मिरर में. उसी तरीके से ग्रुप ऑफ एटम्स मोटिफ कैसे दिखेगा, इफ सपोज क्रिस्टल इज हैविंग रिफ्लेक्शन सिमेट्री, देन व्हाट काइंड ऑफ मोटिफ लुक लाइक थ्रू द मिरर और थ्रू द रिफ्लेक्शन सिमेट्री, दिस काइंड. दिस इफ सपोज दिस लाइन इज रिफ्लेक्शन सिमेट्री, सो दिस मोटिफ विल लुक लाइक दिस. ये साथ कैसे दिखता है मिरर में, इस तरीके से. तो हम बोलेंगे कि द क्रिस्टल इज हैविंग रिफ्लेक्शन सिमेट्री, एंड दिस ऑपरेशन इज कॉल्ड रिफ्लेक्शन सिमेट्री ऑपरेशन. तो दिस इज द मोटिव एंड दिस इज द मिरर इमेज ऑफ दैट मोटिव. इफ देयर एग्जिस्ट वन लाइन इन द क्रिस्टल, सो मोटिव विल लुक लाइक दिस. दिस इज द मिरर इमेज ऑफ मोटिव. सो देन क्रिस्टल इज सेट टू हैव रिफ्लेक्शन सिमेट्री इफ देयर इज एग्जिस्ट अ लाइन विच डिवाइड्स द टू आइडेंटिकल हाफ बट दे बोथ आर द मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. सो दिस इज द रिफ्लेक्शन सिमेट्री ऑपरेशन. नाउ थर्ड वन वी विल सी रोटेशन सिमेट्री ऑपरेशन. रोटेशन आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट द एक्सिस ऑफ सिमेट्री मीन्स द एग्जाम्पल, दैट इज ऑल्सो द एग्जाम्पल ऑफ रोटेशन सिमेट्री. एंड द ऑपरेशन मीन्स इफ आई रोटेट द क्रिस्टल, इफ सपोज दिस इज क्यूब, आई रोटेट द क्रिस्टल थ्रू अ सर्टन एंगल, देन इट द फेस और द अपीरियंस शुड रिपीट, ओके, मोर देन वंस. ओके, इफ रोटेशन इज वन ऑफ द ऑपरेशन, इट मीन्स दैट आफ्टर रोटेटिंग द क्रिस्टल द इन्वायरमेंट और द क्रिस्टल शुड नॉट बी चेंज. अगर क्रिस्टल को रोटेट कर रहा हूं तो उसका एनवायरनमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, वो बदलना नहीं चाहिए, वो इनवेरिएंट रहना चाहिए
चेंज नहीं होना चाहिए, तो वह हम क्या बोलेंगे उसको, रोटेशन सिमेट्री ऑपरेशन। सो द क्रिस्टल पजेसेस रोटेशन सिमेट्री ऑपरेशन, इफ रोटेटिंग थ्रू एन एंगल फाय इट शुड नॉट बी चेंज, और जैसा है वैसा ही दिखना चाहिए, इट शुड ट्रांसफॉर्म इट इट्सेल्फ। ओके, जैसा है वैसा ही दिखना चाहिए। इट मीन्स दैट द क्रिस्टल इज सेट टू हैव रोटेशन सिमेट्री इफ इट इज इफ इट्स रोटेशन बाय एन एंगल फाय अबाउट एन एक्सिस ऑफ इट ट्रांसफॉर्म्स द लैटिस टू इट्सेल्फ। इसका मतलब लैटिस जैसा है वैसा ही दिखना चाहिए, अगर मैं रोटेट भी करता हूँ थ्रू एन एंगल फाय इट शुड ट्रांसफॉर्म द लैटिस टू इट्सेल्फ, जैसा है वैसा ही होना चाहिए, इनवेरियंट। ओके, सो क्रिस्टल इज सेट टू हैव रोटेशन सिमेट्री इफ वी रोटेट द क्रिस्टल बाय एन एंगल फाय अबाउट एन एक्सिस इट ट्रांसफॉर्म द लैटिस टू इट्सेल्फ, जैसा है वैसा ही दिखना चाहिए लैटिस। ओके, फॉर एग्जाम्पल लैटिस रिमेन्स इनवेरियंट अंडर अ रोटेशन ऑफ 2π/n, एन वन रहा तो एन टू रहा तो क्या बोलते हैं टू फोल्ड रोटेशन, एन थ्री रहा थ्री फोल्ड रोटेशन, एन फोर रहा फोर फोल्ड रोटेशन, 2π मतलब 360, 2 × π इज 360 डिवाइडेड बाय एन थ्री, तो एन वन नहीं होता एन टू होता है, तो 360 डिवाइडेड बाय 2 180, 360 डिवाइडेड बाय 3 120, 360 डिवाइडेड बाय 4 90, 360 डिवाइडेड बाय 6 60 डिग्री। सो इफ लैटिस को, लैटिस हमेशा इनवेरियंट रहना चाहिए, लैटिस शुड बी इनवेरियंट अंडर द रोटेशन ऑफ 2π/n, 2π/n एंगल से अगर रोटेट करते हैं तो लैटिस इनवेरियंट रहना चाहिए, n should be 2 3 4 6। ओके, इस तरीके से तो लैटिस रिमेन इनवेरियंट अंडर अ रोटेशन ऑफ 2π/n। ओके, 2π/n मींस अभी बताएं, एन अगर 2 है, इफ एन इज 2 दैट इज कॉल्ड 2 फोल्ड रोटेशन, इफ एन इज 3 दैट इज कॉल्ड 3 फोल्ड रोटेशन, इफ एन इज 4 दैट इज कॉल्ड 4 फोल्ड रोटेशन, इफ एन इज 6 दैट इज कॉल्ड 6 फोल्ड रोटेशन। ओके, एंड 2π इज 360 डिग्री, सो एंड इफ दिस इज 360, 2 × π इज 360 डिवाइडेड बाय एन, इफ एन इज इक्वल टू 2 द एंगल शुड एंगल इज 180, इफ एन इज इक्वल टू 3 एंगल इज 120, इफ एन इज इक्वल टू 4 इफ आई विल पुट दिस एन इज इक्वल टू 4 देन द एंगल इज 90 डिग्री, इफ एन इज इक्वल टू 6 देन एंगल इज 60 डिग्री। तो ये स्क्वायर है, इफ सपोज दिस इज स्क्वायर एंड स्क्वायर इज हैविंग 90 डिग्री एंगल, सो स्क्वायर जो है उसको कितनी बार रोटेट कर सकते हैं, हम 4 बार रिपीट होगा, जैसे क्यूब है, क्यूब को भी हम 4 बार 90 डिग्री रोटेट किए, ये है 4 बार रोटेट कर सकते हैं इसको क्यूबिक को अलोंग द फेस। उसी तरीके से अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर को भी 4 एंगल होते हैं 90 90 90, तो ईच 90 डिग्री एंगल स्क्वायर के जो साइड्स है वो रिपीट होते हैं, जैसे ये 2 डायमेंशनल फिगर है ना, स्क्वायर इज द 2 डायमेंशनल फिगर, इफ सपोज दिस इज स्क्वायर, ओके 2 डायमेंशनल फिगर, दिस इज स्क्वायर 90 डिग्री, ये ऐसा रिपीट होगा 90 डिग्री, फिर ऐसा रिपीट होगा, फिर 90 डिग्री, ऐसे घुमाएंगे स्क्वायर को। ओके, सो दिस इज द स्क्वायर, इफ आई रोटेट द 90 डिग्री, इफ सपोज दिस इज स्क्वायर, ओके 90 डिग्री, फिर से ऐसा दिखेगा, फिर से स्क्वायर ही दिखेगा, 90 से घुमाते जाओ, 4 बार तुम इसको रोटेट कर सकते हो स्क्वायर को, ऐसे रोटेट करोगे 90 डिग्री, फिर रोटेट करोगे 90 डिग्री, तो ऐसे रोटेट करोगे स्क्वायर को 90 90 90 से 4 बार, वो सेम रिपीट होगा, फिर ऐसे 90 को फिर स्क्वायर दिखेगा, फिर 90 को फिर स्क्वायर दिखेगा, फिर 90 फिर स्क्वायर दिखेगा, 4 बार एक वन कंप्लीट रोटेशन में स्क्वायर को तुम 4 बार रोटेट, 4 बार अपीयरेंस उसका दिखेगा सेम इन कंप्लीट 360 डिग्री रोटेशन। इट मीन्स फाइ कितना हुआ स्क्वायर के लिए 90 डिग्री और एन कितना हुआ स्क्वायर के लिए 4, एन 4 मीन्स 4 फोल्ड रोटेशन। उसी तरीके से अगर मान लो सर्कल, ये मोटिफ है, 7 मीन्स मोटिफ दैट इज ग्रुप ऑफ एटम्स और एंगल फाइ है, तो 7 जो ड्यूरिंग वन रोटेशन ऑफ द सर्कल दिस 7 इज रिपीटिंग हाउ मेनी टाइम्स, 1 2 3 4 5 6 टाइम्स। इट मीन्स इफ दिस 7 इज 7 मीन्स दिस ग्रुप ऑफ एटम्स और मोटिव, इफ आई रोटेट दिस मोटिव थ्रू एन एंगल फाइ इट विल रिपीट 6 टाइम फॉर कंप्लीट वन रिवोल्यूशन, फॉर कंप्लीट वन रोटेशन, सो फाइ शुड बी, तो फाइ कितना हुआ फाइ हुआ 60 डिग्री, 6 है ना, 6 रोटेशन है, वन रोटेशन टू रोटेशन, देखो पहली 7 को पहली बार रोटेट किया ऐसा बना, 7 को फिर रोटेट किया ऐसा बना, फिर 7 को रोटेट किया ऐसा, फिर 7 को रोटेट किया ऐसा, फिर 7 को रोटेट, तो 6 बार रोटेट कर रहा हूं थ्रू एन एंगल 60 डिग्री, फाइ विल बी 60 डिग्री फॉर दिस 6 रोटेशन,
फॉर कंप्लीट 360 डिग्री रोटेशन, 60 डिग्री से रोटेट कर 7 को, ये मोटिफ है, 60 डिग्री से रोटेट क्या ऐसा है, मोटिफ जैसा ही दिख रहा है, फिर 7 से रोटेट किया बस सेम इन्वायरमेंट, सेम इन्वायरमेंट, सेम सेम 6 बार रोटेट कर रहा हूँ थ्रू 60 डिग्री, तो कितनी बार रोटेट, कितनी बार रिपीट हो रहा है, 6 बार रिपीट हो रहा है सेम अपीयरेंस, इट मीन्स एन इज इक्वल टू सी 6, तो देन वी कैन से दैट दिस मोटिफ हैज 6 फोल्ड रोटेशन सिमेट्री, 6 फोल्ड, ओके, सो एन इज इक्वल टू 6 एंड फाई इज इक्वल टू 60 डिग्री, तो इस तरीके से होता है रोटेशन सिमेट्री, इफ आई रोटेट द क्रिस्टल थ्रू एन एंगल द क्रिस्टल इन्वायरमेंट शुड नॉट बी चेंज एंड द क्रिस्टल ट्रांसफॉर्म टू इट्सेल्फ, क्रिस्टल ट्रांसफॉर्म द लैटिस टू इट्सेल्फ, जैसा है वैसा ही होना चाहिए, जैसे स्क्वायर बताया 90 डिग्री से रोटेट करो सेम दिखेगा, फिर 90 से करो सेम दिखेगा, फिर 90 से करो सेम दिखेगा, उसी तरीके से यहाँ मोटिव रोटेट करो 60-60 से सेम ही दिखेगा, ओके तो ये तो हो गया रोटेशन सिमेट्री ऑपरेशन. नाउ वी विल सी लास्ट सिमेट्री ऑपरेशन, इन्वर्शन सिमेट्री ऑपरेशन. इन्वर्शन सिमेट्री ऑपरेशन मतलब अगर मान लो कि एक लैटिस पॉइंट एट अ डिस्टेंस आर पे है क्रिस्टल के अंदर, तो सिमिलर लैटिस पॉइंट उसके ऑपोजिट में माइनस आर डिस्टेंस पे होगा. अगर ये दो, एक लैटिस पॉइंट मान लो माइनस वन उसके कोऑर्डिनेट है, एक लैटिस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है माइनस वन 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 और दूसरे लैटिस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है वन माइनस वन माइनस वन, मतलब उल्टा, एक का कोऑर्डिनेट है आर और दूसरे लैटिस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है माइनस आर और एक ही क्रिस्टल में आ रहे हैं, तो उस क्रिस्टल को हम बोलेंगे कि उस क्रिस्टल को इन्वर्शन सिमेट्री एग्जिस्ट करती है. ओके, सपोज अ क्रिस्टल इज सेट टू हैव अ इन्वर्शन सिमेट्री इफ फॉर एवरी लैटिस पॉइंट एट पोजिशन आर देयर एग्जिस्ट अनदर लैटिस पॉइंट एट पोजिशन माइनस आर. इसका मतलब है अगर मैं, अगर मान लो कि यहाँ से एक मिड पॉइंट से 2 किलोमीटर आगे खड़ा हूँ, ठीक है, तो एक पर्सन मेरे पीछे भी उसी मिड पॉइंट से माइनस 2 किलोमीटर मतलब नेगेटिव डायरेक्शन में खड़ा होना चाहिए, तब मैं बोलूंगा कि उस पर्टिकुलर जगह को इन्वर्शन सिमेट्री है. इट मीन्स दैट अ क्रिस्टल लैटिस इज सेट टू हैव इन्वर्शन सिमेट्री इफ फॉर एवरी लैटिस पॉइंट एट पोजिशन आर, एक पोजिशन आर पे उसका सिमिलर माइनस आर पे दूसरा लैटिस पॉइंट होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, एंड इट इज ओनली अप्लीकेबल टू 3D लैटिसेस, ये सिर्फ 3D लैटिसेस में अप्लीकेबल है, 2D में नहीं, इसलिए इसको पॉइंट ऑपरेशन बोलते हैं. इट इज अप्लीकेबल टू, पॉइंट ऑपरेशन मतलब थ्रू द पॉइंट, ओके, इट इज ओनली अप्लीकेबल टू 3D लैटिसेस एंड इट इज कॉल्ड पॉइंट ऑपरेशन, ओके. तो एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, अभी इससे तुमको समझा नहीं होगा कि क्या है आर और क्या है माइनस आर. सपोज ये क्रिस्टल है, सपोज दिस इज अ क्रिस्टल एंड दिस इज अ पर्टिकुलर वन पॉइंट दैट इज कॉल्ड ओ पॉइंट. इट इज सपोज इट इज ओरिजिन एंड सेंट्रल पॉइंट दैट इज ओ पॉइंट. If suppose one lattice point is there and if suppose this point is at the distance r, at the distance r from point O and exactly opposite to that at this corner there should exist another lattice point which should be at the distance minus r. तो एक lattice point यहाँ पे है, ये origin है, suppose ये origin है. ओके, डेफिनेशन पढ़ो. क्रिस्टल इज सेट टू हैव इन्वर्शन इफ फॉर एवरी लैटिस पॉइंट, एवरी लैटिस पॉइंट मतलब ये सपोज करो ये एक लैटिस पॉइंट है, इट इज एट अ डिस्टेंस आर फ्रॉम द ओरिजिन लैटिस पॉइंट एंड सेम लैटिस पॉइंट एग्जिस्ट एट ऑपोजिट डायरेक्शन, ऑपोजिट डिस्टेंस माइनस आर फ्रॉम द सेंटर. अगर ऐसा है क्रिस्टल में, देन वी कैन से दैट द क्रिस्टल इज हैविंग इन्वर्शन सिमेट्री एंड दिस ओ पॉइंट, दिस सेंटर पॉइंट इज कॉल्ड इन्वर्शन सेंटर. ये सेंटर पॉइंट को क्या बोलेंगे, इन्वर्शन सेंटर बोलेंगे. ओके, सो इन दिस क्रिस्टल वन लैटिस पॉइंट इज एट डिस्टेंस आर फ्रॉम द सेंटर एंड अनदर लैटिस पॉइंट एग्जिस्ट एग्जैक्टली टू द ऑपोजिट डायरेक्शन विच इज एट डिस्टेंस माइनस आर फ्रॉम द सेंटर, देन दिस क्रिस्टल इज सेट टू हैव इन्वर्शन सिमेट्री. और इन्वर्शन सिमेट्री मोटिफ में कैसी दिखेगी, ये सपोज ये मोटिफ है 7, तो ये इन्वर्टेड, इस 7 को मोटिफ को इन्वर्ट, इन्वर्शन मतलब इन्वर्ट, इस मोटिफ को इन्वर्ट कर दिया तो 7 कैसा दिखेगा, उल्टा इस तरीके से. अब देखो यहां से एक लाइन ड्रॉ किया ऐसी और यहां से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ किया, तो यहां पे जो सिमेट यहां और ये सेंटर पॉइंट है O और ये 7 इस तरीके से दिखे, तो 7 इज इन्वर्टेड लाइक दिस अबाउट एन पॉइंट O, सो O इज कॉल्ड इन्वर्शन सेंटर. इट मींस इफ मोटिव इज दिस एट द डिस्टेंस r, देन इट इज एग्जैक्टली एट द डिस्टेंस माइनस r फ्रॉम द ओरिजिन, दिस O इज कॉल्ड इन्वर्शन सेंटर. इस तरीके से मोटिफ इन्वर्टेड होगा, मोटिफ मीन्स ग्रुप ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स ऐसा दिख रहा है, तो इन्वर्शन सिमेट्री के बाद ऐसा दिखेगा,
सेवन ओके इन्वर्टेड हो जाएगा अबाउट एन पॉइंट ओ, और जिस पॉइंट के अबाउट इन्वर्टेड होता है दैट पॉइंट इज कॉल्ड इन्वर्शन सेंटर. इट मीन्स दैट अ क्रिस्टल लैटिस इज सेट टू हैव इन्वर्शन सिमेट्री फॉर एवरी लैटिस पॉइंट. मोटिफ इज मेड अप ऑफ एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स एंड लैटिस पॉइंट्स. लैटिस पॉइंट्स मीन्स द पोजिशन ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल. सो इफ इट इज एट डिस्टेंस आर एग्जैक्टली एट माइनस डिस्टेंस सेम अपीयरेंस बट इन्वर्टेड इन्वर्शन सिमेट्री. सो टूडे वी हैव सीन फोर सिमेट्री ऑपरेशन: इन्वर्शन सिमेट्री, रोटेशन सिमेट्री, रिफ्लेक्शन सिमेट्री एंड ट्रांसलेशन सिमेट्री. एंड वी हैव ऑल्सो सीन द सिमेट्री एलिमेंट्स फोर टाइम्स: सेंटर ऑफ सिमेट्री, एक्सिस ऑफ सिमेट्री एंड प्लेन ऑफ सिमेट्री. ओके सो टूडे इट इज सफिशियंट. ओके वी हैव सीन सिमेट्री एलिमेंट्स एंड क्रिस्टल सिमेट्री. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी. सो दैट्स it for today. Any question?